तो आप वीडियो को दूर दूर मर्जी आपकी सब्सक्राइब कर सकते हो या नहीं भी। सॉरी आप सबको बुरा लगा वो ये बोलने के लिए। तो गाइस ये गाइस मॉल है, ये मॉल, ये देखो गाइस यहाँ कपड़ा भी है, लड़की का छपटा है, 50% सेल, खोलो जाओ। ये देखो गाइस, और ये भी है गाइस, ये भी है। और मेरे ब्लॉग पे इतना व्यू नहीं आता गाइस, मैं भी जानता हूँ। ये मस्त बना है यहाँ काट का बहुत ये मतलब बन रहे फेंसी साइड। ये देखो पेड़ लगाए, बाम्बू लगाए बनने के लिए गाइस। और मैं जा रहा हूँ यहाँ से गाइस, और आप सब वो देख सकते हो सब मैकडोनल्ड्स है गाइस। इधर मैकडोनल्ड्स आप सबको दिखा सकता हूँ। मैकडोनल्ड्स है गाइस, तो इसी जैसा आवाज़ आ रही है इसी की चलने की। इधर एसी लगाए गाइस सब, और चलते हैं गाइस। मैकडोनल्ड्स में कुछ भीड़ नहीं है यहाँ, मैकडोनल्ड्स में कुछ भीड़ नहीं है गाइस। ये आप सबको मूल्य में मिल सकता है। और आगे देखो